दोस्त ये गाड़ी है फोर्ड की इको स्पोर्ट 2016 मॉडल और इसमें पेट्रोल। ये गाड़ी क्या हो रहा है कि मिसिंग कर रही है। अभी गाड़ी मैं स्टार्ट कराऊंगा तो देखना अब मिसिंग भी करेगी और दूसरा चेक लाइट भी आ रहा है इसमें। देखिए स्टार्ट हो गई, स्टार्ट तो हो गई, पर क्या है कि एक्सीलेटर दे रहा हूँ तो देखिए एक्सीलेटर नहीं जा रही। अभी कुछ देर बाद इसमें चेक लाइट आएगा, हो सकता है गाड़ी भी बंद हो जाएगी। मैं एक्सीलेटर पर पैडल रखा हूँ, देखिए आप रेस नहीं ले रही है, गाड़ी मिसिंग भी कर रही है। और ये इसमें कोड आ रहा है सिलेंडर टू मिस फायर डिटेक्टेड का, ये ले जाते देख सकते हैं। आप देख सकते हैं कितना जर्किंग कर रही है, आवाज़ इसका साउंड देखिए। लग रहा है कि इसमें शक्ति नहीं है गाड़ी में, प्लेन का लेवल भी थोड़ा कम है इसमें। बंद भी हो गई और इसमें मैं दिखा रहा हूँ आपको। देखिए जैसे मैं लाइट जला दे रहा हूँ, क्या करने की आ रही है। ये देख सकते हैं पानी पूरा भरा हुआ है सिलेंडर में। ये भी देखिए आप, ये भी देखिए सारे सिलेंडर में पानी है, ठीक है। देख सकते हैं पानी भरने की वजह से मिसिंग भी कर रही थी, चेक लाइट भी आ रही है। और इसमें इंजन में एक टिकली लगा रहता है, टिकली भी लीक हो सकता है। हेड खोलने के बाद ही पता चलेगा इसका क्या क्या दिक्कत है इसमें। देख सकते हैं टैपिट कवर खोल दिया हूँ, ये रहा हमारा टिकली दोनों स्पार्क प्लग के बीच में। इधर भी है, ये लीक हो चुका है जिसकी वजह से कूलेंट आया था। अभी इसमें नया हम लोग लगाएंगे, फिर गाड़ी को स्टार्ट करके दिखाएंगे आपको।